उसे लगता है कि मैं सोता बहुत हूँ, सच तो ये है कि मैं रोता बहुत हूँ। मेरी गवाही तो वो तकिया देगा जिसे रात भर मैं भिगोता बहुत हूँ। कि कल रात मैंने अपने सारे गम दीवारों पर लिख डाले, कल रात मैंने अपने सारे गम दीवारों पर लिख डाले। फिर क्या था, मैं सोता रहा और दीवारें रोती रहीं। एक्चुअली जब वो मेरी जिंदगी में आई तो मुझे लगा कि उसकी और मेरी केमिस्ट्री पत्थर पे खिंची लकीर जैसी थी। उसकी और मेरी केमिस्ट्री पत्थर पे खिंची लकीर जैसी थी। जब मैंने उससे थोड़ी सी शॉपिंग कराई तब समझ में आया कि साला वो तो फकीर जैसी थी। मेरा जो पसंदीदा खेल है वो क्रिकेट है, तो मुझे लगा कि जब वो मेरी जिंदगी में आई वो मेरे पसंदीदा क्रिकेट के खेल जैसी थी। जब उसने अपना खेलता खेला तब समझ में आया कि साला वो तो क्रिस गेल जैसी थी। कि तेरी यादों से बचने के लिए अक्सर रात को नींद की गोली लेके सो जाता हूँ। तेरी यादों से बचने के लिए अक्सर रात को नींद की गोली लेके सो जाता हूँ, और नींद में भी तेरी याद आती है ना तो मैं नींद में ही रो जाता हूँ। उसे लगता है कि मैं सोता बहुत हूँ, सच तो ये है कि मैं रोता बहुत हूँ। मेरी गवाही तो वो तकिया देगा जिसे रात भर मैं भिगोता बहुत हूँ। कि कल रात मैंने अपने सारे गम दीवारों पर लिख डाले, कल रात मैंने अपने सारे गम दीवारों पर लिख डाले। फिर क्या था, मैं सोता रहा और दीवारें रोती रहीं। एक्चुअली जब वो मेरी जिंदगी में आई तो मुझे लगा कि उसकी और मेरी केमिस्ट्री पत्थर पे खिंची लकीर जैसी थी। उसकी और मेरी केमिस्ट्री पत्थर पे खिंची लकीर जैसी थी। जब मैंने उससे थोड़ी सी शॉपिंग कराई तब समझ में आया कि साला वो तो फकीर जैसी थी। मेरा जो पसंदीदा खेल है वो क्रिकेट है, तो मुझे लगा कि जब वो मेरी जिंदगी में आई वो मेरे पसंदीदा क्रिकेट के खेल जैसी थी। जब उसने अपना खेलता खेला तब समझ में आया कि साला वो तो क्रिस गेल जैसी थी। कि तेरी यादों से बचने के लिए अक्सर रात को नींद की गोली लेके सो जाता हूँ। तेरी यादों से बचने के लिए अक्सर रात को नींद की गोली लेके सो जाता हूँ, और नींद में भी तेरी याद आती है ना तो मैं नींद में ही रो जाता हूँ।